जैक अमरलोक से छींकता है तो उसकी पेंसिल जाकर एक भिखारिन के कटोरा में गिर जाता है, जिससे भिखारिन पेंसिल को उठाकर एक पेपर पर प्लस का चिन्ह बनाती है तो उसका हाथ में बंधा पट्टी खुल जाता है। भिखारिन सोचने लगी ये तो जादुई पेंसिल है और पेपर उठाकर उस पर एक कपड़े बनाती है। अचानक उसका कपड़ा भी चेंज हो जाता है। उसे उस पेंसिल पर पूरी भरोसा कर लेती है और वहाँ से जाने लगी। तभी जैक नीचे आ जाता है और बोला ये गलत इस्तेमाल कर रही है। भिखारिन जाकर अपने लिए घर बनाती है। घर को देखकर हैरान हो जाती है और जाकर खुशी से सोफा पर बैठ जाती है। तभी उसे याद आया पैसा नहीं मेरे पास, और पेपर पर डॉलर बनाती है। कुछ ही पल उसके पास बहुत पैसा हो जाता है। धीरे धीरे बहुत पैसा बना लेती है। पैसा को पाकर भिखारिन बहुत ही खुश हो जाती है। तभी उसे एक चीख सुनाई देती है और बाहर जाकर देखती है कि एक लड़की को कोई चाकू मार दिया है। तभी जादुई पेंसिल से दिल बना देती है, जिससे लड़की ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें।